भैया पुणे में यहाँ पर आ चुकी है बारिश, तो मैं आपको बारिश दिखाता हूँ। और ग्राउंड खाली है, मैच स्टार्ट होने वाला था, फिर बारिश की वजह से मैच रद्द तो नहीं हुआ। बारिश जैसे बंद होती है उस हिसाब से चालू हो जाए। ग्राउंड में पब्लिक देख सकते हो आप, ग्राउंड में पब्लिक खड़ी हुई है, बैठ नहीं पा रही है इस बारिश की वजह से। कोई छतरी लगे, कोई कैसे बैठा, बैठे हुए लोग मैच देखने के लिए आए थे लेकिन देख नहीं पा रहे।